ये है नोकिया लुमिया 720। इसे हम पिछले 5 साल से यूज़ कर रहे हैं, पर आजकल इसमें एक प्रॉब्लम आ रही है। वह है कि अगर हम स्क्रीन को लॉक करने जाए तो पावर बटन को दबाते ही ये पावर ऑफ मोड में चला जाता है। देखिए, ये शट डाउन मोड में जाने के लिए ऑप्शन देता है, तो हम इसे लॉक अनलॉक नहीं कर सकते हैं इस पावर बटन से। तो इसे आज हम रेक्टिफाई करेंगे। इसे रेक्टिफाई करने के लिए इसका जो पावर बटन असेंबली है उसे हम रिप्लेस करेंगे। नया खरीद के ले आए हम, उसे हम लगाएंगे। देखिए, हम फ़ोन को ऑफ करने के लिए शट डाउन का ऑप्शन इसमें लिए थे, पर देखिए फ़ोन रीस्टार्ट हो रहा है। मतलब कि वो जो पावर बटन है वो ठीक से काम नहीं कर रहा है, वो मेल फंक्शन कर रहा है। इसके पीछे रीज़न क्या है वो भी हम आपको दिखाएंगे। पहले हम इसको डिसअसेंबल कर लेते हैं। देखिए, ये फिर से चालू हो गया। मतलब पावर बटन जो है वो ठीक से काम नहीं कर रहा है, ये लॉक मोड में नहीं काम कर रहा है, ये शट डाउन नहीं ले रहा है, पर वो शट डाउन का ऑप्शन बार बार दिखा रहा है उसे प्रेस करते ही। देखिए, फिर से प्रेस हो गया तो शट डाउन का ऑप्शन दिखा रहा है। तो अभी क्या करना पड़ेगा, मुझे पहले तो इसे खोलने के लिए इसका जो सिम ट्रे और माइक्रो एसडी का जो ट्रे है उसे निकालना पड़ेगा। तो हम निकाल लेते हैं पहले, उसके बाद हम इसको खोलेंगे। तो देखते रहिए वीडियो आखिर तक। तो हम और एक बार चेक कर लेते हैं कि ये पावर बटन का ही प्रॉब्लम है या कोई अलाइनमेंट का प्रॉब्लम है। तो दिख रहा है ये पावर बटन का ही प्रॉब्लम है। ये है बैटरी का कनेक्टर। इसको पहले हम डिस्कनेक्ट कर लेते हैं, क्योंकि बैटरी कनेक्टेड रहते हम कुछ काम नहीं कर सकते हैं, इससे मेन बोर्ड का नुकसान हो सकता है। और ये है पावर केबल फ्लेक्स का कनेक्टर। इसे भी हम डिस्कनेक्ट करेंगे, क्योंकि पावर केबल फ्लेक्स को हमको चेंज करना है। इसे धीरे से हम डिस्कनेक्ट कर लेंगे। अभी इस रिबन का जो टेप है इसको हम डिसलोकेट करके रिबन को यहाँ से हटा लेते हैं। ये पूरा स्विच असेंबली है जिसमें पावर बटन, कैमरा बटन, वॉल्यूम रॉकर सब कुछ लगा है। ये नया वाला जो स्विच असेंबली है, रिबन है, इसे हम अभी लगाएंगे यहाँ पे। इसको फ़ोन के साइड में जो ग्रूव बना है डिस्प्ले के साइड में, उस ग्रूव के साथ अलाइन करके लगाना पड़ेगा। तो उसे हम पहले अलाइन कर लेते हैं, उसके बाद इसे प्रेस करके हम इसके टेप के ऊपर लगा देंगे।
अभी हम इसका कनेक्टर जो है इसको लगा देते हैं धीरे से। अभी बैटरी कनेक्टर को कनेक्ट कर देंगे। अभी इस बटन को प्रेस करके, पावर बटन को प्रेस करके हम देखेंगे कि प्रॉपर्ली ये काम कर रहा है कि नहीं। हाँ, ये चालू हो गया है। चालू होने दीजिए, इसके बाद हम देखेंगे बाकी सब फंक्शंस कैसे कैसे काम कर रहा है। अभी हम इसे शेल के भीतर लगाएंगे। टेस्ट कर लेते हैं एक बार। अभी ये बिल्कुल ठीक काम कर रहा है। ये पावर बटन शट डाउन कर लेते हैं। अभी ये शेल के भीतर लग गया। अभी इसे स्विच ऑन करके देखते हैं। स्विच ऑन भी हो गया। सब कुछ परफेक्टली, अभी ये सब कुछ परफेक्टली अभी इसका काम कर रहा है। देखिए, ये जो रिबन के ऊपर जो चिप लगा है, ये चिप थोड़ा सा आप देख सकते हैं कि ये गट आउट हो गया है। ये थोड़ा सा फट गया है। ब्रेक हो गया है चिप, इसलिए ये काम नहीं कर रहा था। अभी ये तैयार हो गया है। हमारा पूरा 720 का पावर बटन लग के तो ये पूरा तैयार हो गया है। हम एक बार फिर से चेक कर लेते हैं। ठीक ठाक काम कर रहा है ये। तो दोस्तों, अभी के लिए बस इतना ही। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिए। और मिलते हैं अगले वीडियो में। तब तक देखते रहिए लेट्स टॉक विद चंदन। नमस्कार।